हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं बच्चों के लिए कैंडी, जिसमें हम 100 ग्राम गुड़ लिए हैं और 1 इंच अदरक का टुकड़ा। तो चलिए देखते हैं हम इन दोनों को मिला करके कैंडी कैसे बनाते हैं। कैंडी बन के तैयार हो गया है। अगर वीडियो को पसंद आए तो शेयर एंड सब्सक्राइब मेरे चैनल को ज़रूर कीजिए।